दोस्तों, क्या आपने देखा है कि कभी प्लेन से हेलीकॉप्टर से टकराते हुए? अभी इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो। इधर एक हेलीकॉप्टर आ रहा था और जैसे ही हेलीकॉप्टर लैंड किया तो इधर साइड से एक प्लेन चला गया। एंड उसके बाद हेलीकॉप्टर के अंदर जो लोग थे वो जब उतर गया। एंड उसके बाद अभी देखना, ये देखो, जो हेलीकॉप्टर से लोग था वो उतर गया और उसके बाद और एक इधर से प्लेन गुजर रहा था और प्लेन आने के वक्त इधर हेलीकॉप्टर से टकरा गया और हेलीकॉप्टर और प्लेन से एक्सीडेंट हो गया।